देखो मेरे दादाजी को प्यार हो गया था मधुबाला से। अच्छा। और ऐसे ही मुझे भी हो गया था। मैं बता देता हूँ खुले में आपको, इनसे पहले मैं 5वीं क्लास में था और मैंने देखी थी मैंने प्यार किया। सर भाग्यश्री से शादी करनी थी हमको। भाग्यश्री नहीं मिली तो अमृता चली है। समथिंग ऐसा ही कुछ लग रहा है ना। अब आया कुछ मजा। आपको क्या कहना है इस बारे में? ये जो इन्होंने कहा कि इनका पहला प्यार भाग्यश्री थी और फिर आप मतलब दूसरा प्यार। तो हाँ, ये मुझे बताते हैं कि मैंने बचपन में मम्मी से उनसे खत लिखवाया। अच्छा। हाँ जी बिल्कुल सर, राष्ट्रीय के ऑफिस में हमारा लेटर पड़ा हुआ है आज तक। शादी का प्रपोजल। हाँ बिल्कुल जो आया था। हाँ। मेरी हैंडराइटिंग इतनी खराब थी कि हमने कहा भाग्यश्री पढ़ नहीं पाएंगी तो हमने मम्मी से लिखवाया। दिल्ली के लोगों में वैसे और कुछ हो ना हो, कॉन्फिडेंस बड़ा कम है।